अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू कादरी स्पोर्ट्स। ये देखें जी, हमारे पास बैट है जी हार्ड बॉल का। ये इरफान भाई का बैट है जी। इरफान भाई ने बोला यार रऊफ भाई इसको अच्छे तरीके से प्रेस कर दें और केमिकल के साथ प्रेस करना है। ये आप देख रहे हैं जी, ये फ्रंट साइड से बिल्कुल इसकी लकड़ियाँ सारी बाहर निकली हुई है। तो ये इसको हम प्रेस कर रहे हैं बैट। अगर आपका भी किसी भाई का भी बैट ख़राब है, किसी भी किस्म का हार्ड बॉल का हो या टेप बॉल का हो, आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। कादरी स्पोर्ट्स पे आएँ, इंशाल्लाह बेहतरीन तरीके से आपको काम करके देंगे। फ़ोन नंबर है जी हमारा 030518098783। तो काम अच्छा करवाने के लिए हमारे साथ रब्ता करें, इंशाल्लाह बेहतरीन तरीके से काम करके देंगे आपको। तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर फॉलो लाजमी करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।